বিএসএফ সত্তর নম্বর ব্যাটালিয়নের উদ্যোগে খোয়াই মহকুমা আন্তর্জাতিক সীমান্ত গ্রাম বনবাজারে ওদনা স্কুলের সিভিক অ্যাকশন প্রোগ্রাম অনুষ্ঠিত হয় বৃহস্পতিবার সকালে ওদনা বিদ্যালয়ের মাঠে আয়োজিত অনুষ্ঠানে প্রধান অতিথি হিসেবে ছিলেন বিএসএফ এর ডিআইজি রেড্ডি সত্তর ব্যাটেলিয়ানের কমান্ডেন্ট মনোজ কুমার শর্মা তাছাড়া ব্যাটেলিয়ানের টু ডেপুটি কমান্ডেন্ট সহ অন্যান্যরা এই সিভিক অ্যাকশন প্রোগ্রামে বিদ্যালয়ের পঞ্চাশ জন ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে শিক্ষা সামগ্রী বিতরণ করা হয় তাছাড়া বিদ্যালয়ের শিক্ষক শিক্ষিকার হাতে ক্রিয়া समग्र तुला दिलेन बीएसएफ एर आधिकारिक गण तबे बीएसएफ कर्तृक एमन अनुष्ठाने एलाकार मानुष विशेष उपकृत हन तो आज देखे हैं कि ये सीमावर्ती इलाके में रहने वाला जो आ, बहुत जनसमुदाय यहाँ इकट्ठा हुए हैं और यहाँ प्राइमरी स्कूल में जो बच्चों का हम लोगों ने कुछ आ, अपना एजुकेशन सामग्री बांटे हुए हैं तो ये सत्तर बटालियन इस तरफ का द्वारा सत्तर बटालियन के द्वारा ये, ये दौरा, दौरा वस्तुएं वितरित किया जा रहा है कि ये हमारा हमेशा ये रहता है कि लोगों के ज़रूरत सामान को कुछ सामान दिया जाए और बच्चों के अंदर शिक्षा के प्रति इंटरेस्ट जगे और स्कूल के अंदर इतना सुदूर इलाका में लोग रहते हैं उनकी बुनियादी सुविधाएं भी की कमी पड़ी हुई है तो उसको देखते हुए सत्यपटालन के द्वारा ये एजुकेशन सामग्री जो हम लोगों ने वितरण किया है इससे लगता है कि बच्चों के अंदर थोड़ा इंटरेस्ट जगेगा और आगे जाके अपने पढ़ाई में थोड़ा मन लगाएगा थैंक यू सर